हेलो दोस्तों, देख सकते हो आप भजीज। ये किसी की उड़ गई है या फिर दुकान वाले की उड़ गई होगी या फिर किसी की घर से उड़ गई होगी। ये पूरा रोड है, ये देख सकते हो आप, चलता फिर रोड है और कोने पे घर है, यहीं पे बैठी हुई है, देखो कार पे बैठी हुई है। ये देख सकते हो आप ये। और ये बाहर सर्वाइव नहीं कर पाएगी, ना इसे खाना खा पाएगी, ना खाना ढूंढ पाएगी, ना पानी ढूंढ पाएगी। ये बताई बात, शिकार, इसका शिकार भी हो जाएगा। या तो कौवे या चील इसका शिकार कर लेंगे। तो जो लोग कहते हैं ना कि ये बर्ड्स को खोल के रखना चाहिए, इनको आज़ाद करना चाहिए, लेकिन ये बर्ड्स दोस्तों, ये पालतू बर्ड्स होते हैं। ये केवल आप एक पाल के दाना पानी खिलाओगे तभी जिंदा रह पाएंगे। देखो पास से दिखा दो, कितनी प्यारी बर्ड्स है, देखो ऊपर किसी ने कलर भी किया हुआ है, कितनी बहुत ही प्यारी बर्ड्स लग रही है। लेकिन ये